श्री कृष्ण जन्माष्टमी की हार्दिक शुभकामनाएं। आज मैं स्वरचित कविता कर्मयोगी प्रस्तुत करने जा रही हूँ, जिसे मैंने इस शुभ अवसर के लिए विशेष रूप से तैयार किया है। तो मेरी कविता की पंक्तियां कुछ इस तरह है कि तुम कृष्ण हो या कर्म का ज्ञान देने वाले कर्मयोगी। तुम कृष्ण हो या कर्म का ज्ञान देने वाले कर्मयोगी, मनुष्य हो, देवता हो या फिर संत योगी, लिप्त हो, निर्लिप्त हो या फिर चिंतक सन्यासी, इतना बहुआयामी व्यक्तित्व तुम्हारे सिवा और किसी का नहीं हो सकता। जबकि तुम तो जन्म से ही पल पल मृत्यु साए तले जिए। फिर भी देखो कितना हैरत अंगेज सत्य है यह, कि जो अजन्मा है उसी का जन्मोत्सव मनाते हम प्रतिवर्ष। एक तरफ तो अवतरित हुए तुम जीवन दर्शन के पुरोधा बनकर, और दूसरी तरफ अथ से इति तक का कर लिया पूरा सफर। तुम्हारे अनगिन रूप में क्या क्या नहीं है विद्यमान। कभी धर्मावतार बन किया कंस का संहार, तो कभी किया स्वार्थ पोषित राजनीति का प्रतिकार। हम मूर्ख अज्ञानी, हम मनुष्य मूर्ख अज्ञानी बेशर्मी से कहते नहीं थकते कि फ्रायड हैं मनोविज्ञान के जन्मदाता। जबकि तुमने तो हजारों हजार साल पहले ही मनोवैज्ञानिक बनकर निदान किया अर्जुन की मानसिक व्यथा का। कभी बांसुरी की मंत्रमुग्ध तान छेड़ लिया सर्वश्रेष्ठ संगीतज्ञ का खिताब, तो कभी ब्रजवासियों के रहे प्रेमावतार। तुम्हारा चरित्र गीत और अनुराग से भरपूर है। तुम्हारा चरित्र गीत और अनुराग से भरपूर है, साथ ही समर्पण, हास्य और रास भी पुरजोर है। कभी तुम आए ययाति बनकर, तो कभी बने दूसरों के अवलंब। बाल लीलाओं से किया अनगिनत आसुरी शक्तियों का हनन, तो कभी अविस्मरणीय योद्धा बन किया सुदर्शन धारण। तुम्हें युद्ध को स्वीकारने की प्रवृत्ति है, तो धर्म और सत्य की रक्षा के लिए महायुद्ध का उद्घोष भी है। तुमसे जुड़े हर रिश्ते का एक ही सच है, प्रेम, प्रेम और केवल प्रेम, जो शब्द मात्र नहीं, अनुभूति सार है सुखद जीवन की। प्रेम अक्षय वट तभी बन पाता जहां बीज गिरी हो राधे श्याम प्रेम की। मीरा के लिए भी कहाँ आसान था विषपान करना। मीरा के लिए कहाँ था आसान विषपान करना, साधुओं की टोली में अपनी सुध-बुध खो बैठना और अपने आराध्य की मूर्ति में समाहित हो जाना। एक विरोधाभास है कथन की सहजता और सब कुछ बिसरा कर जीने की व्यवस्था में। निकलेगा एक दिन अवश्य निकलेगा सरलतम से भी जटिल तत्व, बेहद गूढ़ तत्व, और तब मथेगा पूरा विश्व प्रेम अमित असंख्य अपरिमेय। धन्यवाद।